सर ये बताइए, आप SI साहब हैं, हाँ। ठीक है, और आपने इंस्पेक्टर साहब से मेरी वीडियो कॉल कराई थी, इस वक्त से मैंने नंबर उठा लिया था उनका। हाँ सर तो हाँ, जबकि ये इन पे मेरा मोबाइल रहता है स्टॉप पे, मैं कॉल कम उठाता हूँ, तो आपकी वीडियो कॉल मैंने उठा भी ली। तो उन्होंने मुझसे बात कराई थी, तो आप बता रहे थे कि उनकी वाइफ का ट्रीटमेंट हाँ, लिया। वाइफ को मतलब काफ़ी दिक्कत थी कमर में। हाँ हाँ हाँ। बता रहे चल फिर नहीं पा रही थी, और आपने मतलब एक ही दिन में यहाँ से चल के गई, वहाँ से मतलब वैसे आई नहीं गाड़ी में बैठ के, और फिर यहाँ से चल के गई। यहाँ से चल तो के गई थी, भी आप है ना? आए, उन्होंने कहा सर जी जी। तुम और survive- हमारे आपके स्टाफ भी, हमारे काफ़ी वीडियो पड़ी हुई हैं आपके स्टाफ की। और सर मैं एक बात चाहूँगा सर, मैं यही कहूँगा, जैसे आपने मतलब कि नहीं, मैं यहाँ पर आए आप, और आने के बाद में आपने एक वर्ड बोला था मुझसे कि मैं ठीक हो जाऊँगा, जी सर। बोला था, ऐसा क्यों? सर बहुत ज़्यादा निगेटिविटी आ गई। हम दवाई खाते 4 महीने हो गए, थेरेपी कराते कंटिन्यू। अच्छा अच्छा। वो अट्रैक्शन और ये मतलब USA लगवाते हुए और वाइब्रेटर, कोई बेनिफिट कोई नहीं मिल बेनिफिट रहा, नहीं हुआ। आप और दवाई भी खा रहे हैं। ड्यूटी कहाँ पे रहे इस आपकी? समय सर हमारी है मेट्रो में, लखनऊ मेट्रो में लखनऊ ड्यूटी कर मेट्रो रहे में हैं। है आप? जी सर। अच्छा अच्छा अच्छा। और वैसे कहाँ के रहने वाले हैं आप? सर हम पीलीभीत के रहने वाले हैं, बीसलपुर तहसील से। अच्छा अच्छा। तो ये भाई भी आपके साथ आए? हाँ जी हैं हमारे। अच्छा जीजा जी। तो मैं क्या नाम है, आपके सामने ही मैं इनसे आपको वायदा कर रहा हूँ कि ये बिल्कुल नहीं तो इनके बैक पेन रहेगा, ना इन्हें सर्वाइकल रहेगा, और इनकी जो खाना पीना कम हुआ है, लीवर प्रॉब्लम जो हुई है वो भी खत्म होगा इनका, और इनका जो वेट घटता जा रहा है, आज से वेट रुक जाएगा इनका। आज से वेट क्या नाम है बढ़ जाएगा, जितना चाहेंगे, जितनी अगर ये चाहेंगे उतनी तंदुरुस्ती हम बढ़ाएंगे। ये चाहेंगे कि इससे ज़्यादा मुझे वेट नहीं चाहिए, तो हम वेट रोक देंगे इनका। तो आप इस बात का टेंशन ना लें, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, और बिल्कुल टेंशन ना लें कि इसमें मतलब क्या नाम है मैं ठीक हुआ नहीं हुआ। मैं एक ही सीटिंग में तुम्हारी 2-3 सीटिंग शामिल कर लूँगा, तो उसमें ही आप देखना कि आप जो कहेंगे वाकई में मतलब कितना बढ़िया ट्रीटमेंट है। तो हम अब आपके ट्रीटमेंट की तरफ चलते हैं, और हम आपको ट्रीटमेंट देते हैं। देखिए, हम तो 3 दिन का टाइम देते हैं, अगर आप अपनी मर्जी से एक आध दिन ज़्यादा रुक कर देखना चाहें तो रुक सकते हैं, कोई दिक्कत थोड़ी है। हाँ। ये जो गए हैं अभी वैसे पंगी चल रही है, तो ना पैर ही गड़बड़ हो गए। अब जब इनका ब्लड सप्लाई खुल गई ना कमर से, हाँ, तो इन्हें बहुत अच्छे महसूस हुआ। हम तो बहुत ज़्यादा ही टेंशन आए हो गए इसके। नहीं, कोई टेंशन में नहीं है, वो मुझे पता रहती है। अभी एक पेशेंट आए थे, वो ये कह रहे थे तुम्हारे सामने, शायद तुमने सुना हो या ना हो, या आप उधर हो, ये बोल रहे थे कि इसमें डिप्रेशन में ही चला जाता है। मैंने कहा है ही तुम्हारे पेशेंट डिप्रेशन में। ये जितनी बड़ी बीमारी है ना आपके लिए, उतनी हमारे लिए छोटी है। हमारे लिए वायरल बुखार है, आज नहीं कल उतार देना है तुम्हारा। भगवान है आप हमारे लिए, डॉक्टर साहब अगर सही हो गए। नहीं, बिल्कुल सही होंगे। आपको ये पता चल पा रहा है कि आपकी स्पाइन सब इधर उधर हो रही है? हाँ आवाज़ तो आ रही है? आवाज आ रही। सारे तो जॉइंट गड़बड़ कर लिए तुम, देख रहे थोड़ी है।
उंगली मिला बस, मेरे हाथ पर आता है, मेरे हैंड पे है। अच्छा ये रखो, सही हटाने नहीं है, सही। फ्री छोड़ो। कहीं कोई खिंचा रहा है? खिंचाव तो नहीं है, बस थोड़ा ये गर्म सा लग रहा है ये ठीक हो जाएंगे गर्म में, हैं? हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक हो जाओगे। अच्छा लगा, हल्का लगा, हल्का आना बेकार नहीं है। नहीं नहीं ठीक है, आप बढ़िया ड्यूटी करेंगे सब, ये सब ऐसे हो जाओगे बहुत बेहतरीन।